अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, के हाल चाल है। उम्मीद है ठीक हो सो। अच्छा जी प्यारे भाइयों, प्यारे दोस्तों, मेरा ना खुश्क चारा आज ख़त्म हो गए। चना वाला मिस आई तो ओ ना दोस्तों मेरा ख़त्म हो गया। हाले मूंगी वाला भी कोई नहीं मिस आया। मूंगियां नू हत्थ लगे उदन मूंगियां कपीदियां वदियां, लेकिन ना हाले मिसा उसका कोई नहीं निकला। हाले ना उसका मिसा कौन निकला तो बिया भी इधर उधर कोई इस कहीं शहर च मिसा कोई नहीं। चना वाला भी नहीं लभदा ते मेरे ना बकरा दी कोई शय भी कोई नहीं, कोई खुश्क चारे कोई ना। इस वजह तो मैं ना अपने बकरे चरावन आया खरा आज माशाल्लाह। ये देखो जी बकरे माशाल्लाह मेरे चरदे पे। ये ज़मीन भी सारी है माशाल्लाह जेड़ी ते चरदे पे। इत्ते पहले चने दी फसल आई, चने भी थयन माशाल्लाह चंगे ते हुण बस खाली पे रकबा बरानी रकबे। ज़िला बखर तहसील मनकेरे च ना बरयानी रकबे ते इदे चने दी फसल चंगी थींदी है, शुक्र है अल्लाह दा। ते 5-6 दिहाड़े पहले शुक्र है बारिश आ गई है, हुण ना कुछ चरा मरा निकला है, शुक्र है। अगे भी मखलूक माशाअल्लाह जेड़ी अवाम है ना वो चराइंदी होंदी है। ते मैं भी अगे हर साल बकरे अपने ना बकरियां माशाअल्लाह चराइंदा हूँ ना। ये देखो जी 10-11 बकरे न ते 5-6 बकरियां मेरियां। ते तुसा शायद वीडियो दिखी भी होसी, मैं हाले बकरे ना कोई नहीं गिदे। तुसा वीडियो दिखी होसी शायद 8 मिनट 32 सेकंड की वीडियो आई। तुसा अगर कोई नहीं दिखी तो हमारी प्रोफाइल ते वनो, उत्ते मौजूद होसी। इस तो पहले वीडियो मैं अपलोड की थी, 3 दिहाड़े थी गए। तो उस मैं दसा भाई कदा मैं बकरे खरीदूँ ना, तो तुसा कदा खरीदना। उसका थंबनेल ही पढ़ गए सो बेशक कुर्बानी 2027 के बकरे किस वक्त खरीदने चाहिए वो थाने वीडियो नज़र आवे सी, या उस वीडियो का मैं लिंक डिस्क्रिप्शन दे देसा, उत्ते तुसा देख गिनो थोड़ी आसानी थी वैसी। तो बाकी इंशाल्लाह अग्गा तो मैं वीडियो अपने भाइयों ने अपलोड करके दिखाईंदा रहा। हर वीडियो इंशाल्लाह असी बकरा की सेहत के बारे बकरा के टिप्स मैं दसाईंदा रहा हर वीडियो च इंशाल्लाह। तो अग्गा तो भी इंशाल्लाह अपने भाइयों ने कोशिश करे सा हर जी वीडियो असी अपने भाइयों ने शेयर करे सा इंशाल्लाह। अग्गा तो मैं मंझी गाय की भी वीडियो बनाए सा इंशाल्लाह, वो भी हैं मेरे को इंशाल्लाह। अग्गा तो मैं उन्होंने वीडियो अपने भाइयों ने दसा सा दिखाए सा। तो हाले ना मैं बकरे को नहीं खरीदे, जेले बकरे ढेग होवन ज़्यादा होवन वाद तो वीडियो बनावन ते चस भी आती है, तो वीडियो देखण ते भी चस आती है। हाले बकरे कोई नहीं, हाले एदा माल कोई नहीं। हाले ना वीडियो सही मज़े दी नहीं लगती, वीडियो की चस नहीं आती बनावन दी। इंशाल्लाह बस मुहर्रम गुजार के इंशाल्लाह बकरे मैं खरीद सा ते अपने भाइयों ने वीडियो दिखाए सा। अपने देहात का सिस्टम बकरे गाय मंझी इंशाल्लाह सब कुछ मैं अपने भाइयों ने अग्गा ते दिखाईंदा रहा सा। तो इस वास्ते मेरे ना सब्सक्राइबर भी बहुत घट है। अगे मैं रिक्वेस्ट यदि कौन की थी, आज थानू अपने भाइयों आदा पिया मन ना सब्सक्राइब कर दिवा है। इंशाल्लाह अग्गा ते हर वीडियो थारे को आंदी रही। गाय मंझी बकरे बकरियां इन्हां दे टिप्स, इन्हां दी खुराक दसाईंदा रहना, इन्हां दी सेहत के बारे भी दसाईंदा रहना इंशाल्लाह। अगे भी दसाना तो हुण भी इंशाल्लाह मैं अपने भाइयों ने हर वीडियो शेयर की रहा सा, एक तो दूजे दी इंशाल्लाह अपने भाइयों को वीडियो आसी इंशाल्लाह। तो ठीक हो गया। बाकी इंशाल्लाह अपना बहुत ख्याल रखा करो। तो एक गल तुसा ज़रूर दसनी है, मैं ना तक मैं बंदा भी सराइकी ना तो असा कमेंट ज़रूर दसना है थानू मेरी सराइकी की समझ आती है या नहीं आती। ये कमेंट तुसा अपने भाई ने ज़रूर दसना है। सराइकी की समझ आती है तो बिल्कुल तुसा आखना जी भाई समझ आती है, ये सराइकी की वीडियो बनाई करो। ये कमेंट मन ज़रूर दसा देना तुसा, ताकि मैं अग्गा तो वो जी ज़बान इंशाल्लाह बोले सा जेडे मेरे उर्दू वाले भाइयों ने भी समझ आवे इंशाल्लाह। तुसा कमेंट ज़रूर दसा थोड़ी भाईजान समझ आती है सानू इवें भाईजान वीडियो बनाई करो। तो ठीक हो गया। बाकी इंशाल्लाह अगली वीडियो मिलता है इंशाल्लाह। अग्गा तो इंशाल्लाह बकरे मैं खरीद गिंदे ना वात वीडियो चंगे बकरे होवें तो वात वीडियो बिल्कुल देखण ते भी चस आंदी है। ठीक हो गया। बाकी इंशाल्लाह अगली वीडियो मिलते हैं इंशाल्लाह।